आराध्या, आज छुट्टी में तुमने क्या किया? मैंने आज नारियल के टुकड़े से चिड़ियों के चुगने के लिए स्टैंड बनाया। अरे वाह, ये स्टैंड तो बहुत अच्छा है। इसको कहाँ लगाएंगे? पेड़ पे। चलो लगा के देखते हैं। इसमें बाजी भी डाल रखी है। हाँ। आप सब लोग इस वीडियो को देख के चिड़ियों के लिए ऐसा स्टैंड बना सकते हैं। इसमें बाजी डाल के पक्षियों के खाने की व्यवस्था करें।